नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल देसी नुस्खे में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम आपको सूखी खांसी को घर पर सही करने का या उसके उपचार का हम घरेलू उपाय बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक देखते रहें। आयुर्वेद चिकित्सा में आपको हर बीमारी का इलाज मिलेगा, जिसमें से सूखी खांसी का भी उपचार इसमें दिया हुआ है। अगर आपको भी कई दिनों से सूखी खांसी आ रही है तो उसे नज़रअंदाज ना करें। सूखी खांसी के इस कई कारण हो सकते हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, फ्लू, धूम्रपान या अन्य रोग जैसे अस्थमा, टीबी या फेफड़े का कैंसर। सूखी खांसी के लिए आप चाहे तो कुछ घरेलू उपचार अपना सकते हैं। यह किफ़ायती भी है और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहले 1 चम्मच शहद। शुद्ध शहद में ऐसी एंजाइम होते हैं जो कफ को राहत दिलाते हैं। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लेना होगा। गर्म पानी से गरारा। जब आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी तुरंत ही गायब हो जाती है। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारा करने से आराम मिलता है। काली मिर्च। काली मिर्च को पीसकर घी में भून कर खाने से गले में आराम मिलता है। हर्बल टी। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय खांसी में सबसे अच्छी मानी जाती है। तुलसी। तुलसी के पत्ते को पीसकर रस निकाल लें, फिर इसमें अदरक और शहद मिलाकर इसका सेवन करें। इससे आपकी सूखी खांसी दूर हो जाएगी। अदरक। अदरक पीने से अदरक पानी में अच्छी तरीके से उबाल लें, फिर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार पिएं। आपका आपकी सूखी खांसी में आराम मिल जाएगा। हल्दी। आधा कप पानी उबालें, उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी और 1 छोटा चम्मच पीसी काली मिर्च का मिक्स करें। आप चाहे तो इसमें दालचीनी की एक आप चाहें तो इसमें दालचीनी की एक छड़ी भी डाल सकते हैं। इसे उबालें और फिर इसे धीरे धीरे तब तक पिएं जब तक आराम न मिल जाए। लहसुन। यह एंटीबैक्टीरियल होता है जो गले की खांसी को तुरंत ही गायब करेगी। 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबालें। जब पानी हल्का ठंडा हो जाए तब इन्हें शहद मिलाकर पिएं। प्याज। आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद मिक्स करें और इसे दिन में 2 बार लें। इससे आपकी सूखी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे सूखी खांसी को की कुछ घरेलू इलाज। आशा करता हूँ अगर आपको भी सूखी खांसी होगी तो आप ऐसे ही आप उपचार करके अपने घर पर ही खांसी को ठीक कर पाएंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल देसी नुस्खे सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।